का वेदर चेंज हो गया है और ये देखो हम पहुंच गए जोरासिक पार्क में। इसका टीथ देखो, ओह माय गॉड। कुहू शोनी कम। भाई ये लड़की इतनी एक्टिव है, बिल्कुल नहीं थकी। और ये हमारा ढीलू राम इतना ढीला हो गया, ये तो थक गया और बेचारे को सिर्फ आधा घंटा मिला सोने को। हमने इसको फिर सुलाने की कोशिश की, फिर भी ये नहीं सोया कार में। अब ये ढीलू ढीलू सा गोदी में, बस गोदी में चिपका पड़ा है। ओह सी, अब हम आए हैं यहाँ पे और ये देखो हम यहाँ पे आके ये करने वाले हैं। और यहाँ पे स्विंग्स हैं बहुत सारे डिफरेंट टाइप के। लड्डू क्या है ये? आयरन मैन। ये मेरे को दो। मम्मा देखो हानो कपल स्विंग 7,000 कॉम्बो ऑफ 6। हाँ कॉम्बो ऑफ 6। क्या? स्पाइडरमैन। हाँ जाओ फोटो क्लिक करवाओ। लड्डू स्पाइडरमैन आओ। स्पाइडरमैन लड्डू क्या है ये? क्या है ये? स्पाइडरमैन। चलो आ जाओ। ये बेचारे को मैंने इतना पैक कर दिया है चल भी नहीं पा रहा। तो ये करो देखो, माय गॉड इसकी हालत देखना। नंबर दिया आपका, ये लड़का बड़ा है। मैं फ्लैश पे खड़ा हूं। ये हां ये सेफ है बात है। अभी मैं पूछा हूं तो तुम जानो ना। मम्मा देखो यहां पर लाइट। हां हां तो हम आए हैं यहाँ पे, हमने बच्चों की टिकट बुक करवा दी है। एंड देन मेरा लड्डू इतना वो है क्योंकि इसको ना रियल लाइफ में ये देखता था वहाँ पे, मतलब ये सिर्फ टीवी में देखता था, तो ये हैरान है कि ये रियल है क्या है, इसको कुछ समझ नहीं आ रहा। तो ये बार बार उसके पास जाता है। क्या हुआ? क्या हुआ? आपकी कैप कहाँ है? ये वाली कैप पहन लो। पू कहाँ है? चलो आ जाओ। एंट्री कहाँ से है? एंट्री कहाँ से? तो हमने बच्चों के लिए स्टार्ट गेम जोन में जा रहे हैं हम लोग। अब ये क्या है? स्पाइडरमैन। ऐसे कर दो। चलो चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आपका गेमिंग जोन में जा रहे हैं हम। तो फ्री है हैं? फूल उतार दो ना। हाँ जाओ बाय। लगता है ना, लेकिन आके फिर तो तू भी करेगी एडवेंचर। ठीक है जाओ आप एंजॉय करो वीडियो बनाने के लिए बोल देना किसी को। अरे यार यहाँ शूज उतारने पड़ेंगे। सॉक्स नहीं मिलेंगे क्या? सॉक्स नहीं मिलेंगे? क्या आपको जाना? हाँ जी बच्चे को थोड़ी सीढ़ियाँ लगी है। अच्छा इधर से इधर से वो देखो आ गया। यहाँ स्टेयर्स है, वहाँ देखो स्टेयर्स है। क्या जूता? ओके मैं तुम दोनों के शूज ना गाड़ी में है। चलो वहाँ से जाओ। ये ना यहाँ से जाओ। चढ़ो।
ये आज बाहर आओ, खेलना है। और 1 2 3 बाहर निकलो। पापा, अरे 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 अरे, देख देख भाई आगे। 1 2 3 जंप लड्डू। देख देख वो भी कर रहा है। तो ये घूमने बहुत मजा आ रहा है। Now start. Start jumping. Start jumping. Ladu. कार वहाँ नहीं जाना, अभी कार पे नहीं है, यहाँ पे रास्ता बंद है। कार का रास्ता बंद है। देख दीदी कहाँ है, बताओ लड्डू। दीदी कहाँ है? कहाँ गई दीदी? निकालो दीदी को। Hey, hey, देखो। पहले ये खेल लो, फिर स्कूटी चलाएंगे। आपका मैंने स्कूटी का भी लिया है। ये ये देखो। हाँ, कहाँ से आ रहे हो? नहीं, इधर उधर बाहर भाई को अंदर। भाई को अंदर आओ। भाई देखो, भाई आया था ना। वहाँ देखो दिख रहा है ब्लू वाला, वहाँ से अभी साहिल कूदने वाला है और मैं उनको नहीं देख पा रही हूँ अनफॉर्चुनेटली, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है नेक्स्ट नंबर उनका ही है। तो चलो मैं वीडियो बना लूँगी, देख लूँगी कौन है। क्या हुआ? ये फंस जाता है, ये घुस तो जाता है। ये अपने आप आओ अब। क्या बोले? अगर मैं प्रधानमंत्री में सबसे पहले पठानकोट का नाम चेंज करके मैंने क्या बोला? संतोष को प्रमोशन हो गई तो यहाँ से बाहर तो गाइस देखो, ये आदमी है, गिरने वाला है भाई, ये गिरने वाला है बट मेरे लिए। डर तो इसको भी लग रहा होगा पक्का। मैं सोच रही साहिल का क्या होगा। माय गॉड, गया भाई, ये शेड आ गया है, ये देखो। माय गॉड, ओह गॉड। तो गाइस नेक्स्ट नंबर जो है हनु का है। देखो ये साहिल है, देखो आपको दिखाती हूँ कितने दूर है मेरे से। ये सिर्फ इतने ये मेरे से दूर है, मतलब मैं यहाँ पे प्ले जोन में हूँ, मैं यहाँ से वीडियो बना रही हूँ इनकी, और इसको भी मैंने जूम किया हुआ है। पहचानने में नहीं आ रहे। नहीं, ये तो वर्कर है। आई थिंक नेक्स्ट नंबर हनु का ही है।
सच में नहीं आ रहा, मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा ये कौन है, ये साहिल ही है या कोई और है। वैसे उन्होंने पक्का वीडियो वाला किया होगा और वीडियो शायद एक दिन में मिलती नहीं है, कब तक मिल जाएगी, बट आई एम कन्फ्यूज। ओ हाँ, ये साहिल ही है। इन्हें पता भी नहीं लग रहा होगा कि मैं इनकी वीडियो बना रही हूँ। Kuhu, come in. See daddy. जल्दी आओ देखो, जल्दी आओ। वो देखो तो जंप करने वाले हैं ना, वो डैडी ओ जंप कर गए, वो देखो। ओह माय गॉड, ये देख। ओह माय गॉड। कुहू देखो डैडी। वो जो डैडी दिख रहे हैं ना, वो देखो, ये देखो, वो जो लटक के है वो हवा में। आपको नहीं सुनाई दे, इतने दूर से आपको नहीं देख पाएंगे। वो कहाँ है डैडी, पता लगा आपको? वो देखो, वो जो हवा में लटके हुए हैं। तुम्हें भी डैडी को साथ जाना है। तो हो गया इनका, शायद ये अभी जल्दी आ जाएंगे मेरे पास। बैठ जाओ, मैं इसको बैठाना एक बार, ये बैठेगा नहीं वैसे। इसका टिकट अगर अभी करोगे या वहीं से लेकर आना पड़ेगा? अभी कर दोगे और मैं फिर ले आऊँ, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मुझे एक बच्चे को छोड़ के जाना पड़ेगा, उनका फादर है नहीं। कोई ना, पहले एक को करवा लो, मुझे डिसाइड करना। Are you sure? Yes. चलो फिर मैं कह रही हूँ स्कूटी करो, को क्यूट सा स्कूटी है। अरे कार तो आपके पास घर पे भी है यार। पागल है यार, देख कितना क्यूट लग रहा है स्कूटर। ये देखना, पागल है ये लड़की। और ये पता ही होता नहीं कितने बार मॉलों में कर लिया होगा। हाँ माँ, आप ही जाओगे? हाँ, लड्डू को भी चलाना है। लड्डू को उसके साथ नहीं बिठा सकती? चलाने चलो डैडी को ये I'm a rider। अरे वाह, लड्डू ये चलाएगा? बैठो, ये डैडा की स्कूटी है ना, जैसे पाँव उठाओ, थोड़ा पीछे बैठो। हाँ, लाइक दिस, यस। चलो आगे ऐसे करना है, ठीक है, धीरे धीरे उसको पाँव रखो, आराम से चलाओ। वेरी गुड, अपने आप चला रही है। हाँ जी, आयु, अरे वाह, हाँ जी, आ जाओ जरा। लड्डू बोला पार्किंग ले आओ, पता नहीं चलाएगा नहीं चलाएगा। एक ले आओ, फिर वो नहीं करेगा तो कू कर लेगी। आपको करना नहीं आ रहा, टर्न करना नहीं आ रहा। हाँ, आराम से रुक जाओ। क्या बैटरी लो गई? नहीं, थोड़ा पीछे। हाँ, चलो इसके ऊपर पाँव रखो, तो ऑफ कर दिया। चलो अब उसको स्टार्ट करो। रेस दो। हाँ, नहीं, वो नहीं है, इसको करो। चलो करो। बेटा रेस भी तो दो, पैर
प्यार से दबाओ, देखा? हाँ हाँ ऐसे। चलो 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 चलो, दबाओ वो मत दबाओ। हाँ चलो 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 चलो, ये टर्न कर लो, टर्न टर्न यहीं से गोल घुमा लो, फिर तुम आगे से नहीं कर पा रही हो। हाँ और तेज, और घुमाओ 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 घुमाओ। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, सीधा सीधा सीधा। अरे मुझे कहाँ लेके जा रही हो? अब वो मत करो, वो मत करो, वो मत भी। घुमा दो यहीं से घुमाओ, यहीं से घुमा दो, वो यहीं से घुमाओ। आगे देखो टक्कर लगेगी। हाँ घुमाओ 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 घुमाओ। चलो चलो कुहू, रेस दो रेस दो, पैर दबाओ। हाँ यस लेट्स गो, सीधा हो सीधा। कुहू आगे देखो, आगे। आप भी करोगे? डैडा लेकर आ रहे हैं, डैडा ला रहे हैं, बुला रहे हैं। टिकट लगा, कुहू टर्न करो जल्दी से, टक्कर खाली, टक्कर टक्कर टक्कर। हाँ अब हो गया, ठीक है। ये भागो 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 भागो। वो दो बार चलाया उसको पता है, उन्होंने तो एक बार में ये चलाई, एक बार में वो चलाई। हाँ। देखो इसने क्या किया, टोपी वहाँ फेंक कर आ गया। अरे बहुत बदतमीज लड़का है। मेरे पास है, मेरे पास है। क्या? कैप पहनो, ये पहनोगे? चलो फिर यही पहन लो। आई बनी, लुक एट मी। हाँ मेरा कूदे कितने, दोनों कितने पहले पहले लग रहे हैं। हाँ क्या है, क्या है लड्डू? डॉगी कहाँ है? एन देखो ठंड हो गई अब। सर्टिफिकेट साहिल आहूजा, ये देखो भाई इनको सर्टिफिकेट मिल गया मौत से खेलने का, डेट ऑफ जंप। अवार्ड वो नहीं किया, सम्मानित। मम कहाँ है मम? अरे कैप्टन डोंट रिमूव योर कैप। मम के पास तो मुझे शर्ट आता था। अभी खाली किया है यार सब कुछ। In 200 meters, गाड़ी के अंदर सब कुछ बनाना पड़ रहा है, चल रहा है हीटर। हाँ बेटा, ये फ्लैश चल रही है, अंदर में होगी फ्लैश। ये देखो हमारा वहाँ हम नहीं जाना है। और यहाँ का रूट देखो, लग तो रखे हैं, टावर तो लगे हुए हैं। तो ये स्नैक्स आ चुके हैं, पकोड़े भी आ गए हैं, पकोड़े खा लो। क्या खाओगे पकोड़े? करो, आपकी फ्रेंड बन गई ना, वो फ्रेंड बन गई ना, करो डांस। लड्डू डांस। ये मेरे दो पंडा। लड्डू डांस ला मुझे दो गोहो।
बहकाएंगे, ना होश में आएंगे, तेरे इश्क में नाचेंगे, तेरे इश्क में नाचेंगे, तेरे इश्क में नाचेंगे, तेरे इश्क में नाचेंगे, इश्क में नाचेंगे, मगर जलाएंगे ज़ॉम्बी, तेरे इश्क में नाचेंगे, बंद कर ले, स्पेस फुल होता है। ये तो सही चल रहा है। वो भी आग जलाएंगे यहाँ पे। वीडियो नो फाइट स्टार्ट हो गई है भाई। हमने अपने हथियार छोड़ दिए तो ये दो लग गए हैं काम पे। भैया वॉल्यूम फुल करो। वी आर एंजॉय वी आर एंजॉयिंग आल। ऐसा नहीं है गाना। के लिए और क्या चाहिए, शाम भी खूब है, पास महबूब है। उसको वेट कर रही भीतर सुन ले दिन भीतर सुन ले मजनू जोड़े तार कॉपीराइट आ जाएगा बस। नहीं है इसका नाम क्या है? तो नाम से कड़ा है। फोन आ गया भाई के। फोन आ गया, कोई बात नहीं, उन्होंने कहा था उठाना मत। फोन देना किसको? ठंड बहुत बढ़ गई है। अब मैं डिनर लेने जा रही हूँ। डिनर में नॉनवेज वालों के लिए चिकन बना है। सो लेट्स स्टार्ट विद डिनर। ओह माय गॉड, थक गई। दिखाती हूँ आपको डिनर आज का। सारे सब सेल करो, जल्दी करो। अभी कभी नेट तो चले। वाईफाई ले लो यार। वाईफाई लो। पानी भी बैग मार जाएगी। तो भाई ये इनको जबरदस्ती कर रहे हैं, तो फिर ये यहाँ पे लेके जा रहे हैं पेप्सी। पेप्सी लेके जा रहा हूँ। चलो इंजॉय करो। पता चाहती तू ना कि यारी जट्टा में होनी ना होनी कहदी फिरे नींद नहीं आउंदी हथ पिया उदड़े रकाने वाले रब ने मैम थोड़े टफ ने पामरी ਦੀਆਂ ਨਾ ਖੇਡਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚਿਰਾਂ ਦੇ ਚੁੰਨੀਆਂ पानी था। ਛੱਡ ਗਈ ਚੜੀ ਤੇ ਲਾਉਂਦੀ ਸਿੱਪੀਆਂ ਕੀ ਮੇਰੇ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀ बहुत ਦੀਆਂ बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ਭੁੱਲ ਗਈ ਰਕਾਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਚ ਨੀ ਕਿਵੇਂ ਯਾਦ ਕਰੀਆਂ ਤੂੰ ਬਿੰਦੀਆਂ ਤੇ ਟਿੱਪੀਆਂ ਗੁਣੀ ਗਾਉਂਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਫੜਾ जांगी ओए तू जागी जागी चुआ का कहते ਆਉਂਦੀ ਪਛਤਾਉਂਦੀ ਤੂੰ ਲਾ ਕੇ ਯਾਰੀ ਜੱਟਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ मनचंदा हाँ भाई। ਤੇਰੇ तो गाइस ये देखो, ये लोग मिल गए और ये आपस में कोई रिश्तेदारी निकली इन लोगों की। मैं सूफी हूँ। सूफी, ये हेलो हाय सूफी। मेरा अलग से मैं बोल दूं तुम्हारी यहाँ गर्लफ्रेंड के लिए? ना, मैं बैचलर भी हूँ, मैं सूफी भी हूँ। मेरे को चढ़ती भी नहीं मार कह रहा मारे। अरे यार हम यहाँ देसी का कह रहा मारे जाएंगे। मेरे को मेंशन भी करना है भाई कह देते इंस्टाग्राम पे। चलो ठीक है, इंस्टा पे नहीं हूँ मैं। किलो बात करा तुम्हारी ये भाई कल से अवेलेबल हो। अच्छा ठीक है। अरे शेर कैसे रो रहा है? अच्छा अच्छा अच्छा।